दोस्तों आप ये देख सकते हैं कैसे इसमें बर्फ़ जम गया है, कितना मोटा परत है यहाँ पे बर्फ़ की। और ये मेरे फ्रीज़र के हाल है, आप देख सकते हैं कि आपके भी घर में ऐसे ही बर्फ़ जम जाता है। तो आइए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जिससे सभी बर्फ़ फट जाएगा। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको तो ऐसे बंद कर देना है। और आपका यहाँ पे एक बटन दिया होगा, यहाँ पे देख सकते हैं, इसको मैंने पहले से ही यहाँ पे क्लिक कर दिया है। इसको आपको क्लिक कर देना है और कुछ देर में आपको यहाँ पर सभी यहाँ पे पिघलने लगेगा। कुछ ही देर बाद आपको आधे घंटे बाद सभी पिघल जाएगा। अब देख सकते हैं यहाँ पे कैसे पिघल रहा है ऊपर से। वो बटन दबने के बाद फ्रिज आपका चालू ही रहेगा यहाँ पर। अगर आपको भी ऐसे हो तो ऐसे ही कीजिए। धन्यवाद।